न्यूज इंडिया 24 की 10 खबरें फटाफट अंदाज में। राज्य न्यूनतम तापमान 22 डिग्री सेल्सियस, अधिकतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस, बादल छाए रहेंगे, हल्की से मध्यम बारिश, गरज चमक की संभावना। धनबाद न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस, अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस, हल्की से मध्यम बारिश, गरज चमक तथा कहीं कहीं वज्रपात की संभावना। बोकारो न्यूनतम तापमान 23 डिग्री सेल्सियस, अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस, मध्यम बारिश, गरज चमक की संभावना। हजारीबाग न्यूनतम तापमान 22 डिग्री सेल्सियस, अधिकतम तापमान 29 डिग्री सेल्सियस, रुक रुक कर हल्की से मध्यम बारिश, गरज चमक की संभावना। जमशेदपुर न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस, अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस, मध्यम बारिश, गरज चमक तथा 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तेज हवा चलने की संभावना। देवघर न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस, अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस, हल्की से मध्यम बारिश, गरज चमक की संभावना। गिरिडीह न्यूनतम तापमान 23 डिग्री सेल्सियस, अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस, हल्की से मध्यम बारिश, कहीं कहीं गरज चमक। रामगढ़ न्यूनतम तापमान 22 डिग्री सेल्सियस, अधिकतम तापमान 29 डिग्री सेल्सियस, बादल छाए रहेंगे, हल्की से मध्यम बारिश और गरज चमक की संभावना। पलामू न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस, अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस, आंशिक से घने बादल, हल्की बारिश और गरज चमक की संभावना। साहिबगंज न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस, अधिकतम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस, हल्की से मध्यम बारिश, गरज चमक की संभावना।